हेलो फ्रेंड्स, आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है केरल में फ्लड की वजह से बहुत सारे लोग अफेक्टेड हैं और अगर आप डोनेशन करना चाहते हैं केरल के फ्लड विक्टिम्स को तो आप अलग अलग तरीक़ों से डोनेशन कर सकते हैं। इसी तरीके का एक डोनेशन अक्षय पात्रा और ज़ोमैटो दोनों मिलकर कर रहे हैं। ज़ोमैटो और अक्षय पात्रा दोनों मील प्रोवाइड कर रहे हैं वहाँ के लोगों को, और अगर आप भी अपनी तरफ से कोई मील प्रोवाइड करना चाहते हैं तो आप ज़ोमैटो ऐप के थ्रू उन लोगों को मील प्रोवाइड कर सकते हैं, यानी कि डोनेट कर सकते हैं। तो मैं आपको आगे दिखाने वाला हूं कि आप अगर ज़ोमैटो ऐप यूज़ करते हैं तो उन लोगों को किस तरीके से डोनेशन कर सकते हैं। तो चलिए आपको ऐप पे ले चलता हूं और आपको दिखाता हूं कि किस तरीके से मील्स डोनेट करने हैं। सो फ्रेंड्स, डोनेशन करने के लिए सबसे पहले आप अपना ज़ोमैटो ऐप ओपन करेंगे, उसको क्लिक करिए और अपना आपका जो ऐप है वो ओपन हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे ऐप मेरा ओपन हो चुका है। अब आप यहाँ पे देखेंगे ऑप्शन है ऑर्डर फूड ऑनलाइन की। तो इस पर जब क्लिक करेंगे तो आपका नेक्स्ट पेज आता है और यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में आप देख सकते हैं हेल्प केरला करके आइकन आ रहा है, उस पर आप क्लिक करिए और आपका ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे कि केरला फूड रिलीफ के लिए आपसे पूछा जा रहा है और यहाँ पे 3 ऑप्शंस हैं, मील फॉर 3 पर्सन, मील फॉर 6 पर्सन एंड मील फॉर 10 पर्सन। आपकी जो भी चॉइस है, आप अपने हिसाब से कोई भी डोनेशन दे सकते हैं। 3 पर्सनस के लिए 90 रुपीज़, 6 पर्सनस के लिए 180 रुपीज़ और 10 पर्सनस के लिए 300 रुपीज़। तो यहाँ पे कोई भी चूज़ करिए, मैं यहाँ पे 10 पर्सनस के लिए चूज़ करता हूँ। अब नीचे आप देख सकते हैं 1 आइटम इन कार्ट आ रहा है, 300 रुपीज़ प्लस टैक्सेस। तो इसको मैं व्यू कार्ट करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा बिल जनरेट हो चुका है, ग्रैंड टोटल 300 रुपीज़, और जो मेरा ऑलरेडी कार्ड इसमें रजिस्टर्ड है वो आ गया है, तो मैं इससे पे करता हूँ। अब आपको यहाँ पे CVV कोड लिखना है, तो आपका कार्ड का जो भी कोड हो वो आप लिख सकते हैं। तो वो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे और प्रोसीड कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो पेमेंट है वो प्रोसेस में है। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे जो आपकी पेमेंट थी वो हो चुकी है। थैंक यू फॉर योर सपोर्ट। दोस्तों, ये था तरीका ज़ोमैटो ऐप के थ्रू डोनेशन करने का, मील डोनेट करने का। अप टू 10% आप कर सकते हैं जिस तरीके से मैंने आपको दिखाया, और आई होप कि ये जो डोनेशन है वो सही जगह जाए और जिन लोगों को ज़रूरत हो उन लोगों तक सही तरीके से पहुंच सके। मैं थैंक्स करूंगा अक्षय पात्रा फाउंडेशन और ज़ोमैटो का कि इन्होंने ये ऑप्शन हमें प्रोवाइड की। जो लोग ज़ोमैटो यूज़ करते हैं वो ज़रूर डोनेट करें और नीडी पीपल की सहायता करें। थैंक यू।